हेलो दोस्तों, स्वच्छ गृहिणी की में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं मस्करेल की सब्जी। इसे बम्बो शॉट भी कहा जाता है। यह झारखंड में बरसात के सीजन में अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे हम छील लेंगे। बांस के जो सबसे छोटे पौधे होते हैं, ये उससे तैयार किया जाता है। इन सभी को हमने छील लिया है। अब इसे हम कट कर देंगे। अब इसका थोड़ा सा निचला भाग को काट के हम हटा देंगे, थोड़ा सा ऊपर के भाग को काट के हटा देंगे। और इसको हम इस तरह से कट कर लेंगे। सभी सब्जियों को हमने कट कर लिया है। अब इसे साफ पानी में डालकर धो देंगे। धो कर इसे हम अच्छे से छान लेंगे। अब इन सब्जियों को 10 मिनट तक हम बॉईल कर देंगे। बॉईल करने से इसका जो थोड़ा सा कड़वापन होगा वो खत्म हो जाएगा। जब तक यह बॉयल हो रहा है तब तक हम मसाले का पेस्ट रेडी कर लेंगे। हम लेंगे मिक्सी का जार। इसमें डालेंगे 10 से 12 कली लहसुन, 1 इंच टुकड़ा अदरक का, 1 हरी मिर्च, आधा छोटा चम्मच खड़ा गोलकी जीरा, 2 चम्मच धनिया, थोड़ा सा पानी। इन सभी को पीस कर हम पेस्ट बना लेंगे। मसालों का पेस्ट बनाकर हमने 10 मिनट हो चुका है। अब इसको पानी छान देंगे। अब हम गैस पर बैठाएंगे एक कढ़ाई। इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे तेज पत्ता, जीरा, 2 लाल मिर्च खड़ा, 1 चुटकी हींग, 2 लवंग, 1 इलायची। अब इसमें डालेंगे प्याज जो बारीक कटा हुआ है। इसे थोड़ा सा भूनेंगे। प्याज को हमें ज्यादा नहीं भूनना है। अब इसी समय हम डाल देंगे बस करेली को। अब इसे अच्छे से हम भून लेंगे। बीच बीच में इसे हम चलाते हुए रहेंगे। इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। जब सब्जी भून जाए तब इसमें डालेंगे मसाले पिसा हुआ, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी मिर्च, बारीक कटा 2 टमाटर। इन सभी को डालकर हम अच्छे से भून लेंगे। मसालों से तेल अलग होने लगा है। इसका मतलब है कि मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। पानी डालकर इसको हम ढक देंगे और अच्छे से पकने देंगे। बीच बीच में सब्जी को चलाते रहेंगे। लगभग हमारा सब्जी रेडी हो चुका है। अब इसमें 1 छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस करेली की सब्जी हमारी अच्छे से पक चुकी है। अगर आपको लगे कि आपकी बस करेली की सब्जी थोड़ी कड़ी है तो आप इसे कुकर में भी डालकर सीटी लगा सकते हैं। अब इस कुकर में डालेंगे धनिया का पत्ता, गैस को कर देंगे बंद और इसको प्लेट में हम निकाल लेंगे। सब्जी को हमने सर्विसिंग बाउल में निकाल लिया है। अब इस आइए हम डेकोरेट करते हैं। डेकोरेट करने के लिए हमने प्याज के पतले पतले स्लाइसेस को कट कर लिया है। आइए इसी से हम डेकोरेट करते हैं। थोड़े से टमाटर भी लेंगे, थोड़े से अदरक के लंबे लंबे स्लाइस,
दोस्तों बस करेले की सब्जी हमारा बनकर रेडी हो चुका है। ये देखने में जितना अच्छा है खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। एक बार आप जरूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा।